हेलो भाई लोगों, आज हम पे है एस का ड्यूल कोर सिस्टम जो बहुत लैग हो रहा था। तो हमने कस्टमर से कहा कि आप इसे चेंज करिए। तो हमने इसके अंदर i5 6 जनरेशन का प्रोसेसर विद मदरबोर्ड, 8 GB रैम, 256 GB NVMe, जिसमें हमने पूरे में ऑपरेटिंग सिस्टम डाला है। कस्टमर के पास हार्ड ड्राइव है इंटरनल के लिए, तो हमने कहा 256 बहुत है आपके लिए, तो हमने फिर इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम डाला विंडो 10। उनके नाम पे हमने इसे क्रिएट करा आईडी और हमने फिर उन्हें दे दिया है। बहुत बढ़िया चल रहा है। इसके अंदर जो पहला का मदरबोर्ड था वो मैं आपको दिखाता हूँ, ये था पहले का, और हमने डाला, ये असेंबल कर दिया। अब इसके अंदर ये लगा दिया हमने, फिट कर दिया है। लैन केबल से हमने इसके अपडेट्स चालू कर दिए हैं